हेलो एवरीवन, मैं नदीम गौरी बात कर रहा हूँ। यहाँ पे रिटर्निंग ऑफिस में आज है ना डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा है, जिसके लिए मुझे बुलाया गया है। तो मैं आप लोग को एक डेमोन्स्ट्रेशन दे रहा हूँ कि एक्चुअल वोटिंग प्रोसीजर कैसे होने वाला है। तो ये देखिए, ये एक वोटिंग मशीन है जो सब लोग के पास रहेगी। आप लोग सब इसको देख चुके हैं। और इसके बाद में ये वीवीपैट मशीन होता है। आप लोग जब आपके हाथ में उंगली पे निशान लगा देंगे, वो जो ऑफिसर जो रहेंगे अंदर, थर्ड पोलिंग ऑफिसर निशान लगा देंगे, उसके बाद में आप है ना एक सेक्शन में जाओगे, कवर्ड एरिया में रहेगा, वहाँ पे आओगे तो वहाँ पे आपको ऐसी मशीन दिखी। अगर समझ लो जो कॉन्स्टिट्यूंसी में 16 कैंडिडेट से ज़्यादा है तो वहाँ पे 2 मशीन रहेगी, और अगर 16 कैंडिडेट्स तक हैं तो 1 मशीन रहेगी। जैसे ये मुंबई नॉर्थ वेस्ट की बात कर रहा हूँ, अंधेरी ईस्ट, अंधेरी वेस्ट, जोगेश्वरी वेस्ट, गोरेगांव, यहाँ पे जो है ना टोटल मिला के 21 कैंडिडेट्स है। तो यहाँ पे 2 मशीन रहने वाली है, मैं स्पेसिफिकली बोल रहा हूँ। तो जो याद रखो, 16 कैंडिडेट्स के ऊपर रहेगा तो 2 मशीन आएगी। तो जहाँ जो भी दोनों मशीन बाजू में रहेगी, उसमें आपको क्या करना है, आपको जिस किसी उम्मीदवार को वोट देना है, अपना वोट देना है, तो आप यहाँ पे उसका सिलेक्ट कर लो। देखो यहाँ पे ये बटन है, उसके बाद में लाइट है, फिर जो कैंडिडेट खड़ा है उनका सिंबल है और उनका नाम लिखा रहेगा। हाँ, ये सब डमी वोट है, डमी है, तो इसलिए सब है ना इस पर डमी सिंबल्स बने हुए हैं। तो आपको सिर्फ बताने के लिए, तो आपको समझ लो किसी को एक को वोट देना है, तो मैं ये डी को वोट समझ लो, मैं एग्जाम्पल प्रेस कर रहा हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं जाऊँगा और यहाँ पे मैं सिर्फ है ना बटन हल्के से दबा दूंगा, देखो ऐसा दबा के छोड़ दूंगा। यहाँ छोड़ूंगा, वहाँ पे देखो लाइट जल गई और मैं फौरन है ना इधर आ जाऊँगा। उसके बाद में यहाँ देखो, यहाँ पे वो डी जो मैं दिया ना, वो यहाँ पे दिख रहा है, 7 सेकंड तक दिखता रहेगा आपको। अभी आप देखो, उसके बाद में चिट्ठी नीचे ली गई और फिर साउंड की आवाज़ आएगी, मतलब आपका वोट पूरा हो गया। तो ये आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको जो है ना, इसको जो लोग है ना अफवाह फैला रहे कि आप इसको दबा के रखो, जोर से दबा के रखो, दबा के रखना नहीं है। जैसे आप एक बार दबा के छोड़े, वहाँ पे लाइट जली, उसके बाद में आप इधर आके देख लो, और आपका वोट जैसे ही चिट्ठी नीचे गई, आपका वोट वहाँ पे मशीन में, कंट्रोलर की मशीन में आवाज़ बजेगी, वो आपको आवाज़ सुनने को आएगी, आपका वोट पूरा हो गया। थैंक यू, धन्यवाद।